अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स ऑफ ग्रेड टू, हाउ आर यू ऑल? आई होप यू ऑल आर फाइन एंड डूइंग गुड एंड यू आर डूइंग योर वर्क एट योर होम. सो स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट योर रीडिंग ऑफ द विजर्ड ऑफ ऑज फ्रॉम योर न्यू चैप्टर, चैप्टर नंबर 4, द लॉयन. सो टेक आउट योर बुक एंड टेक आउट योर पेज नंबर 16 एज वी आर गोइंग टू स्टार्ट इट्स रीडिंग. एंड माई डियर स्टूडेंट्स, टेक होल्ड योर पेंसिल्स इन योर हैंड्स एज वी हैव टू अंडरलाइन सम वर्ड्स. सो आई एम गोइंग टू स्टार्ट दिस रीडिंग. द लॉयन. आई विल गो विद यू. डॉर्थी लुक्ड एट द ग्रेट लॉयन. ही वॉज अ बिग एज अ स्मॉल हॉर्स. वाई आर यू सच अ कावर्ड? शी आस्क्ड. आई डू नॉट नो, रिप्लाइड द लॉयन. ही ब्रश्ड अ टीयर फ्रॉम हिज आई विद द एंड ऑफ हिज टेल. इट मेक्स मी वेरी अनहैप्पी. Everyone has something that makes him unhappy, said Dorothy. I am unhappy because I have no brains, said the Scarecrow. And I have no heart, said the Tin Woodman. And Toto and I want to go back to Kansas, but we don't know how to get there, said Dorothy. That is why we are walking through the forest. We are going to the Emerald City to ask Oz to help us, all of us. Do you think Oz will give me courage? Asked the cowardly lion. As easily as he can give me brains, said the scarecrow. And as easily as he can give me heart, said the tin woodman. Or send Toto and me back to Kansas, said Dorothy. Then I will go with you, said the lion. I will ask Oz to give me courage. So once more they set off on their journey. Students, take out your page number 17 now as we are going to start reading the great wide ditch. डिच क्या होती है स्टूडेंट? जो दो माउंटेन्स के बीच में जगह होती है, खाई सी होती है, उसको हम कहते हैं डिच. फॉर द रेस्ट ऑफ द डे दे वॉकड ऑन थ्रू द फॉरेस्ट. दैट नाइट दे स्टॉप टू रेस्ट अंडर द ट्रीज. द टिन वुड मैन कट सम वुड. दे सून मेड अ बिग फायर एंड सेट अराउंड इट. Next morning, when it was light, they started off once more. They had not been walking for more than an hour when they came to a great ditch. The road stopped at the edge of the ditch. Underline the word edge, underline the word ditch. And started again on their side, the other side. The ditch was very wide. When they looked over the edge, they could see it was also very deep. There were many big sharp rocks at the bottom. The ditch was too deep for them to climb down. It seemed that their journey must end there. I'm terribly afraid of falling, said the cowardly lion, but I think I could jump over it. One of you get on my back, we will try flying through the air. The scarecrow was the first. He said that if he fell, it did not matter. He was stuffed with straw and so would not hurt himself. He sat on the lion's back and shut his eyes. Then with a great jump, the lion flew through the air to the other side. Okay, my dear students, this is your reading. Mark your date till here. So, as you can see in this picture that the scarecrow is sitting on the lion's back and the lion is jumping from one mountain to another mountain. यहाँ पे lion jump कर रहा है one mountain से other mountain में, और जो ये gap है between में, that is called a ditch. So scarecrow ने अपनी eyes close कर रखी हैं, lion ने भी. So इसमें क्या हुआ स्टूडेंट? इन दिस चैप्टर वी लर्न दैट एक लॉयन आया था जिसने अटैक किया था टोटो, स्केयरक्रो, टिन वुडमैन और टोटो पे. देन डॉर्थी ने अटैक किया था लॉयन पे. सो अब लॉयन सेड के वेयर आर यू गोइंग? तो ऑल ऑफ देयर फ्रेंड्स टेल ऑल ऑफ द फ्रेंड्स टेल All of the friends said that we are going to Emerald City to Oz to get some things. उसने कहा कि टिन वुडमैन ने कहा कि मैं तो ब्रेन हार्ट लेने जा रहा हूँ. स्केयरक्रो ने कहा मैं तो ब्रेन लेने जा रहा हूँ. और डॉर्थी ने कहा कि मैं और टोटो जो है वापस कैंसस जाना चाहते हैं. सो दैट्स वाई वी आर गोइंग टू द एमरल्ड सिटी. तो लॉयन ने कहा कि क्या मुझे भी एक करेज मिल सकती है, मीन्स कि हिम्मत मिल सकती है? तो उन्होंने कहा यस, आपको भी
मिल सकती है एज इजीली एज के हमें जैसे ब्रेन हार्ट और वे बैक टू कैंसर्स मिल सकता है, वैसे आपको भी करेज मिल सकती है। तो लॉयन ने भी उनके साथ जो है वो जर्नी स्टार्ट कर दी। अब वो जर्नी स्टार्ट करने लगे तो वहाँ पे रास्ते में एक डिच आ गई, मींस के डिच आ गई, हाइट गैप आ गया माउंटेन के बिटवीन। सो वहाँ पे उन्होंने जाना था, वहाँ पे उनको लग रहा था कि वहाँ पे एंड हो गया है, बट उन्होंने वहाँ से जाना था। तो लॉयन ने कहा कि मेरे बैक पे बैठ जाओ, मैं ट्राई करता हूँ वन माउंटेन से नेक्स्ट माउंटेन तक जाने पे, सो वी कैन डू इट। सो स्केयरक्रो बैठ गया, उसने कहा अगर मैं गिर भी गया तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सो उसने अपनी आईज क्लोज कर दी और लॉयन ने जंप किया एयर में, तो वो दूसरी साइड पे एक साइड से दूसरी साइड पे उसने जंप कर दिया। सो स्टूडेंट व्हाट हैपन नेक्स्ट वी विल लर्न इन द नेक्स्ट रीडिंग। सो दिस इज योर रीडिंग, दिस इज योर वर्क फॉर टुडे। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।